माशाल्लाह जी। वली आदर मेरा बेटा जो है बैठा हुआ है। आज वेदर बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त वेदर है। और यहाँ पे आज आसमानों के ऊपर काले बादल छाए हुए हैं और सिटी वालों ने कहा हुआ है कि अलर्ट किया हुआ है कि अंदर चले जाएं, क्योंकि वेदर जो है आज आप इसका इतना अच्छा नहीं है। आप अंदर जाएं, सेफ़ हो जाएं। और ये बेटा मेरा जो है ये बाहर बैठा हुआ है, कहता है कि मैं एंजॉय करूँगा। तो ये अभी बैठा हुआ है, देखते हैं कितनी देर ये एंजॉय करता है। और ये साथ ही हमारे घर के ये रिवर है, हाईवे 20 जा रही है और ये घर के पीछे रिवर है और साथ ही हाईवे 20 जा रहा है। तो मोन्ट्रियल से आलमोस्ट 30 किलोमीटर जो है ना हम थोड़े से दूर हैं। माशाल्लाह ब्यूटीफुल वेदर और ब्यूटीफुल सिटीज़। हिल पैरो में हम रहते हैं इधर कनाडा में।